वेट ए मिनट। सो आज हमने सोचा यार क्यों ना यार चिड़ियों को थोड़ा आज़ाद किया जाए। सो पिंजरे में मुझे अच्छी नहीं लग रही थी, तो यहाँ से हमने चिड़िया ख़रीदी और चिड़िया को भाई ने बॉक्स में रखा। सो हम अब गए एक पार्क में जहाँ पे इनको पेड़ में रहने की सुविधाएं मिल चुकी है। तो यहाँ पे हमने बॉक्स खोला और पहली चिड़िया को निकाला और मन में इतनी खुशी थी ना यार जब चिड़िया को निकाल रहे थे, जैसे ही पकड़ा वैसे ही उड़ गई थी वो। दूसरी चिड़िया को हमने पकड़ा, देन ये चिड़िया उड़ गई। फिर वो रही चिड़िया, अगर आप देख सकते हो तो वो रही चिड़िया। उनको आज़ाद देख के बड़ा खुशी होती है दिल में यार। एक लाइक